हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग्स। ये देखिए, एक बिल्डिंग पे ढेर सारे कबूतर बैठे हुए हैं। कितने प्यारे लग रहे हैं, कितने सुंदर लग रहे हैं। ये गाइस, आज बारिश हो रही है। आज मैं दुकान पर भी नहीं गई हूँ। ये छोटे छोटे गेंदे का है पौधा, उसको और भी निकाल के लगाना है। ये देखिए, ढेर सारे पौधे हैं। ये रजनीगंधा है, भी ये सुंदर सी कलियाँ ली हुई है। ये रजनीगंधा है। अभी बारिश कम हुई तो मैं छत पे आई, सोचे क्या ब्लॉग्स डाले। ये देखिए, इसलिए आज लोग जा नहीं पा रहे हैं, बारिश है और जितिया का पारण भी है, तो सारे लोग अपने अपने घरों में हैं। तो बारिश से कितने घास हो गए हैं, सारे छत को साफ करना होगा। ये देखिए, घास निकल रहा है। बारिश का मौसम ख़त्म होगा तो धीरे धीरे साफ होगा। मैं तो ज़्यादा बाहर जाती नहीं, टाइम नहीं मिलता, इसलिए मैं बाहर का ब्लॉग्स में नहीं दिखा पा रही हूँ। कहीं जाना होगा तो फिर वहाँ का व्यूज़ डालेंगे, नेचर का वीडियो डालेंगे। ये देखिए, छोटे छोटे गमले हैं, है ना, बहुत सुंदर है। ये देखिए, और भी फ्लावर्स खिले हुए थे, पूजा हुआ सुबह तो तोड़ लिए गए। ये देखिए, हमारे यहाँ इसको 10 बजिया कहते हैं। आपके यहाँ क्या कहते हैं पता नहीं, हमारे यहाँ इसको 10 बजिया कहते हैं। ये इस बार गर्मी में सूख गया, पिकॉक प्लांट्स, तो दूसरा लाकर लगाना होगा इसको। ये एलोवेरा पड़ा है। देखिए, स्किन पे हमारा पानी भी आ गया है। ये देखिए, ये गेंदा है। ये देखिए, हमारे तुलसी जी हैं, इनकी पूजा होती है, यहाँ पे मैं लगाई हूँ। यही है, बहुत सारे फ्लावर्स थे हमारे यहाँ, बहुत सारे गुलाब के वैरायटीज़ थे। इतनी गर्मी पड़ी इस बार ना, तो उसको सब हटा दिए हैं, सूख गया। सॉरी, हटाने का मतलब कि सूख गया। वो ये पिंक, वो ओड़हुल होता है, वो है गुल्लड़ जो कहते हैं, पिंक वाली है, अभी खिला नहीं है। अब कलियाँ इसमें देगी तो मैं वीडियो बनाऊंगी। ये रेड है, आज सुबह एक निकला था तो तोड़ा गया पूजा के लिए। यह है चंपा चमेली, जो है ये है, नाम नहीं पता है। ये चमेली का बड़ा साइज है, वही है। बहुत सुंदर फूल है, ये भी बहुत खूबसूरत फूल है। वाइट होता है चांदनी की तरह, गुच्छे में, बहुत सेंटेड होता है। देखिए, यह जैस्मिन का है, अभी खिल नहीं रहा है, कली वगैरह ले रहा है धीरे धीरे। वो देखिए, एक कली है, एक कली खिला हुआ है। ये देखिए, एक कली है ना, दिखा आपको, देखिए एक कली है। ये कितना सुंदर, बहुत सुंदर इसका फूल लगता है हमें, सेंटेड भी है, अच्छे अच्छे फूल है। ये आज इसकी कटिंग किए हैं। ये रेड मारून है, रोज़। आज इसकी कटिंग करके दूसरे गमले में लगाए। ये रेड है, वो देहाती जो गुलाब होता है ना, वो है। ये नया पौधा हम लोग लगाए हैं। यही सब है। ये देखिए, खेतों की हरियाली। देखिए, खेतों की हरियाली।
ये सारे धान लगे हुए हैं हमारे के सामने खेत है। हमारा तो गांव दूसरे जगह है, ये जिसका आसपास गांव है उनके खेतों में ये धान लगे हुए हैं। दूर दूर तक धान आसपास के गांव भी नज़र आएंगे। ये खेत है, धान की कटिया भी होगी। शायद वीडियो में आपको पता भी चल रहा होगा, हल्की हल्की बारिश हो रही है। तो इस तरह से है। जहाँ से रोड दिखेगा आपको, हाईवे दिखेगा, देखिए गाड़ी जा रही है, हाईवे दिखेगा। तो छत पे आने के बाद तो बहुत ऐसा नज़ारा है जो मिल जाता है देखने को। देखिए बस जा रहा है, कार जा रही है, हर तरह के है, लोग जाते हैं। तो इस तरह से बहुत सारे हैं, मिल जाते हैं देखने को। वो टाइम नहीं मिलता है दिन में। आज सोचे नहीं गए हैं तो सोचे छत का आज ब्लॉग डाले। ये देखिए, ये वो रेड मैरून गुलाब बोले थे ना, उसी का वो कटिंग है, इसमें लगाए हैं। फिर ये नया नया इसमें जड़ आ जाएगा तो फिर दूसरे जगह लगेंगे। ये बेली है, ये देखिए कितना खूबसूरत है। इसमें फूल एक आध दो ठो आया था, पूजा के लिए तोड़ लिया गया। ओके गाइस, तो हमारा वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया, दिखाने में पता नहीं चला। इसी तरह बने रहिए हमारे वीडियो में। थैंक यू, बाय बाय।